हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आप सब, आशा है कि आप सब अच्छे ही होंगे। और ये आपका रेडमी का 9 ये सेट है। रेडमी 9 सेट है। ये देखिए, इसका बैक ढक्कन है और ये चार्ज नहीं ले रहा है, ठीक है ना। चार्जिंग कोड चेंज किया हूँ नया, उसके बावजूद भी चार्ज नहीं ले रहा है। मैं दिखा देता हूँ कि ये चार्ज नहीं ले रहा है, ठीक है ना। दिखाना चाहूँगा आप सबको जैसे थोड़ा सा दिक्कत होता है फ्रेंड्स। ये आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये आपका फ़ोन है और ये मैं चार्ज लगा रहा हूँ, बट ये चार्ज नहीं होगा, ये चार्ज नहीं हो रहा है, ठीक है ना। और ऐसा कंडीशन में आप क्या करना है आपको, अगर ये ऐसे है, ये देखिए, देख रहे हैं, ये कंडीशन में आपको क्या करना है। अगर फ़ोन को अगर आप चार्जिंग पिन लगा दिए, उसके बावजूद भी चार्ज नहीं ले रहा है, तो आपको एक जम्फर करना है। और जम्फर कहाँ से कहाँ करना है ये मैं बता दे रहा हूँ और मैं करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है ना। ये आपका चार्जिंग पीसीबी बोर्ड है, ठीक है। ये पॉइंट दिख रहा है कंपोनेंट, इससे ये सिरा से, ये जो पिन दिख रहा है, ये सिरा से आपको एक जम्फर उठाना है, जम्फर लेना है। और इस जगह पे दिख रहा है, ये आपका बैटरी कनेक्टर है। ये बैटरी कनेक्टर आईसी है। आईसी के बगल में एक पॉइंट है जिसमें आपको जम्फर मारना है, ठीक है ना। मैं आपको करके दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। ये मैं चार्जिंग खोल रहा हूँ और चार्ज ला के दिखा रहा हूँ, चार्जिंग बना के। एक आपको जम्फर लेना है, ठीक है। और ऐसे कैसे बनाना, हाथ मेरा हिल जा रहा है, ऐसे बताओ, मैं दिखा देता हूँ इसको। ये देखिए दोस्त, मैं लगा दिया हूँ जम्फर। ये देखिए, ये जम्फर इस जगह पे, मोबाइल के सिरे पे, इस जगह पे मैं जूम करके अच्छा से दिखा देता हूँ। देखिए, इस जगह पे पॉइंट था, उस पर उससे करके जम्फर, ठीक है ना, इस जगह पे लगाना है, इस सिरा पे ऊपर में, ठीक है ना। उसके बाद आपको चार्ज लगाना है। जैसे चार्ज कैसे लगाना देखा, मैं दिखा देता हूँ चार्ज करके भी, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए फ़ोन है और मैं इसे लगा रहा हूँ पिन, मैं दिखा रहा हूँ। हाथ थोड़ा दिक्कत है, बच जाता है इसकी वजह से, हाँ, ठीक है। ये देखिए चार्ज ले लिया, ठीक है ना। ये देखिए चार्ज ले लिया। इसलिए आप सबसे मुझे आशा है, विश्वास है कि वीडियो देख करके समझ आ ही गया होगा, ठीक है ना। वीडियो अच्छा लगा हो तो देखिए, ठीक है, वही फ़ोन है। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए और जानने के लिए, सीखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पे जुड़े रहें। थैंक यू, धन्यवाद। ये रहा मैं, ये हूँ मैं, जो कि मैं आपका काम कर रहा था। और ये आपका फ़ोन बन के जो है सो रेडी हो गया है। और अब इसको हम दिखाना चाहूँगा कि ये जो है फ़ोन बन के रेडी हो गया। अब मैं इसे सेट कर रहा हूँ। थैंक यू फ्रेंड्स, धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। आगे कोई दिक्कत है तो कमेंट भी कीजिए। थैंक यू।